अगर आप फेसबुक पर वीडियो देखते हो और गाइस उस फेसबुक की वीडियो पर आपको साउंड नहीं आता, सो ये प्रॉब्लम आपको क्यों आती है और आप इस प्रॉब्लम को किस तरह से ठीक कर सकते हो। सो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पर आना है। फ़ोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद अब आपको यहाँ सबसे पहले अपने फेसबुक पर लॉन्ग प्रेस करना है और फेसबुक पर लॉन्ग प्रेस करने के बाद अब आपको यहाँ पर इस ऐप इन्फो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऐप इन्फो पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो अब आपको यहाँ सबसे पहले इस परमिशन वाले ऑप्शन को ओपन करना है और परमिशन वाले ऑप्शन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ सारी परमिशंस को अलाउ कर देना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, मैंने यहाँ सारी परमिशंस को अलाउ कर रखा है। इस तरह से आपको भी अपनी फेसबुक की यहाँ पर सारी परमिशन को अलाउ कर देना है। इतना करने के बाद आपको वापस आना है और वापस आने के बाद अब आपको यहाँ स्टोरेज एंड कैश वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। स्टोरेज एंड कैश वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो गाइस, अब आपको यहाँ पर एक क्लियर कैश वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लियर कैश पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आपको वापस आना है। वापस आने के बाद अब आपको यहाँ पर मोबाइल डेटा एंड वाईफाई वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसको ओपन करना है। और इसको ओपन करने के बाद अगर आपके फेसबुक पर ये बैकग्राउंड डाटा वाला ऑप्शन ऑफ है इस तरह से, सो गाइस आपको अपने फेसबुक पर ये बैकग्राउंड डाटा वाले ऑप्शन को ऑन कर देना है और इसी के नीचे आपको यहाँ पर अनरिस्ट्रिक्टेड डाटा यूसेज वाले ऑप्शन को भी ऑन कर देना है। इतना करने के बाद अब आपको वापस आना है और फिर वापस आने के बाद अब आपको यहाँ पर फोर्स स्टॉप वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ अपने फेसबुक को फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पर आना है। अब फ़ोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद अब आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ सर्च बार में सर्च करना है फेसबुक। और गाइस फेसबुक सर्च करने के बाद आपको देखना है अगर आपके फेसबुक पर कोई अपडेट आया है तो आपको अपने फेसबुक को अपडेट कर लेना है। कई बार हम सालों तक अपने फेसबुक को अपडेट नहीं करते, जिसके कारण उसमें नई नई प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है। सो फेसबुक को अपडेट करने के बाद आपको अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पर आना है। अब फ़ोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको अपने फ़ोन की पावर बटन पर लॉन्ग प्रेस करना है। फ़ोन की पावर बटन पर लॉन्ग प्रेस करने के बाद अब आपको यहाँ पे अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट, रिबूट या रिफ्रेश जो भी ऑप्शन आपके फ़ोन में है आपको वो कर लेना है। और इतना करने के बाद जब आप अपने फ़ोन को ओपन करोगे और अपने फेसबुक को ओपन करोगे, सो गाइस अब आपके यहाँ पे 80% लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब मैं आपको बचे 20% लोगों के लिए बताता हूँ। तो आपको करना क्या है, आपको फेसबुक पर आने के बाद अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। अब प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा हेल्प एंड सपोर्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। हेल्प एंड सपोर्ट पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिपोर्ट अ प्रॉब्लम, आपको इस पर क्लिक करना है। और फिर रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो गाइस आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू टू रिपोर्ट अ प्रॉब्लम, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो अब आपको यहाँ पर इस इंक्लूड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इंक्लूड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक वीडियोज़ वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा या वीडियो, आप दोनों में से कोई पर भी क्लिक कर सकते हो, लेकिन मैं आपको यहाँ रिकमेंड करूँगा कि आपको इस वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और इतना करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो गाइस अब आपको यहाँ पर अपनी प्रॉब्लम डिस्क्राइब करनी है और आप चाहो तो यहाँ पर क्लिक करके उस प्रॉब्लम का स्क्रीनशॉट भी यहाँ पर डाल सकते हो। सो गाइस आपको यहाँ पर क्या लिखना है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आपको उसे टेक्स्ट को वहाँ से कॉपी करके यहाँ पर लिख देना है। सो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो मैंने वो टेक्स्ट यहाँ पर लिख दिया है। अब इतना करने के बाद आपको यहाँ ऊपर इस शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फेसबुक आपकी प्रॉब्लम को 2 से 4 वर्किंग डेज़ के अंदर सॉल्व कर देगा। सो इस तरह से फेसबुक से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करवा सकते हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके जाना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो
तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। और अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो।